एक घने जंगल में चंपक नाम का एक नटखट बंदर रहता था। चंपक जितना फुर्तीला था उतना ही दिल का साफ था। उसी जंगल में गुलाबो नाम की एक हाथी की बच्ची रहती थी। गुलाबो भले ही बड़ी थी पर उसका दिल तितली जैसा नाजुक था और वह बहुत ही प्यारी थी। चंपक और गुलाबो बचपन के दोस्त थे। चंपक हमेशा पेड़ पर उछल कूद करता और गुलाबो को अपनी लंबी सूंड से हंसने पर मजबूर कर देता। धीरे धीरे उनकी दोस्ती प्यार में बदल गई। एक दिन चंपक हिम्मत करके गुलाबो के सामने आया और अपनी छोटी सी मुट्ठी में एक चमकीला पत्ता लिए बोला, गुलाबो क्या तुम मेरी बीवी बनोगी? गुलाबो यह सुनकर इतनी खुश हुई कि उसने जोर से सूंड हिलाई। पूरा जंगल हिल गया। शादी की तैयारियां जंगल में शादी की खबर फैल गई। सभी जानवर हैरान थे। सबसे बड़ी समस्या यह थी कि शादी कहाँ होगी। भालू ने सुझाव दिया, जमीन पर कर लो। चंपक चिल्लाया, नहीं, फिर तो मैं अपनी दूल्हे की एंट्री कैसे करूंगा? मैं तो डाल से डाल कूदते हुए आऊंगा। लोमड़ी ने सुझाव दिया, पेड़ पर कर लो। गुलाबो ने दुखी होकर कहा, नहीं, फिर मैं अपनी शादी की साड़ी पहनकर वहां चढ़ूं। ये कैसे? आखिरकार बूढ़े उल्लू ने फैसला सुनाया, शादी एक विशाल बरगद के पेड़ के नीचे होगी। चंपक जमीन से पेड़ के तने तक लटकते हुए आएगा और गुलाबो जमीन पर खड़ी रहेगी। शादी का दिन आ गया। चंपक ने अपने लिए एक छोटी चमकीली टोपी पहनी और फूलों की माला पहनी। वो इतनी तेज डालियों पर लटक रहा था कि बाराती, गिलहरियां और खरगोश उसे पकड़ ही नहीं पा रहे थे। गुलाबो ने एक शानदार लाल मखमली चादर ओढ़ी। पंडित जी एक बड़ा कछुआ ने कहा कि शादी में फेरे होंगे। यही पर सबसे बड़ा मजा आया। जब फेरों का समय आया तो गुलाबो एक कदम चलती और चंपक को इसके साथ चक्कर लगाने पड़ते। चंपक तेजी से गुलाबो के इर्द गिर्द भागता। सातवां फेरा आते आते चंपक पूरी तरह थक गया और हंसने लगा। पंडित कछुए ने कहा, अब वर वधू एक दूसरे को वरमाला पहनाएंगे। अब फिर मुश्किल। गुलाबो की गर्दन इतनी ऊंची थी और चंपक इतना छोटा। चंपक अपनी वरमाला लेकर उछला, लेकिन माला गुलाबो के कान पर जाकर अटक गई। गुलाबो हंसते हंसते जोर से सूंड ऊपर उठाई और सूंड से चंपक को प्यार से उठाया और सीधा उसकी गर्दन तक पहुंचा दिया। चंपक ने झट से वरमाला पहन। आखिरकार शादी पूरी हुई। शादी के बाद जब विदाई का समय आया तो एक और मजेदार दृश्य हुआ। चंपक ने गुलाबो से पूछा, अब हम कहाँ रहेंगे? तुम्हारे घर में तो मेरे लिए झूला नहीं है और मेरे घर में तुम समाओगी नहीं। गुलाबो मुस्कुराई और प्यार से बोली, हम एक बड़ा सा घर बनाएंगे मेरे प्यारे, जिसमें जमीन पर तुम्हारे लिए नाचने की जगह होगी और छत को छूने के लिए मेरे लिए जगह। और इस तरह बंदर चंपक और हाथी गुलाबो ने हंसी खुशी अपनी अनोखी शादीशुदा जिंदगी शुरू की। यह साबित करते हुए कि प्यार में ऊंचाई और आकार कोई मायने नहीं रखता।